तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक PVC पाइप की ज़रूरत पड़ेगी, जो 8 से 10 रुपए का ईजीली मिल जाएगा। तो एक मोटर, ये वाला भी चलेगा, पर मेरे पास ये वाला है तो यही वाला यूज करेंगे। अगर तुम्हारे पास ये नहीं है तो उसे भी यूज कर सकते हैं। तो इसके बाद हमें ये 9 रुपए की बीट मिलेगी, 9 या 11 रुपए की इसे बोलते हैं, जो कि ड्रिल में काम आती है। तो हम चलो इसे फिट कर देंगे और इसके बाद इसमें अंदर डाल देंगे। तो भाई इस वीडियो को पूरी देखें, स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बता देंगे। अगर आप इसे बनाते हो तो ठीक है, अगर नहीं बनाते हो तब भी कुछ सीख कर जाओगे। तो वीडियो पूरी देखें और कुछ महत्वपूर्ण जो हम आगे बताते जाएंगे, तो वीडियो देखते रहें। यहाँ पर वायर जोड़ते समय प्लस माइनस का काफ़ी ध्यान रखें। अगर नहीं मालूम है तो चेक करके देख लें किधर से किधर घूम रहा है, तभी कनेक्शन करें सही से, बात को खोलना ना पड़े। अभी ये काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है। तो इसके बाद इसमें हम PVC पाइप का टुकड़ा बात को लगाएंगे आगे। पहले हम इसमें टेप लगा लेंगे, क्योंकि कोई सर्किट ना हो, शॉर्ट सर्किट, इसीलिए काफ़ी ज़्यादा सावधानी।